दोस्तों ये लड़का कचरे में कुछ ढूंढ रहा होता है। इसको यहाँ पे 2 कीबोर्ड मिलते हैं, उसके बाद में आईफोन टूटे हुए आईफोन मिलते हैं इसको। उसके बाद में वहाँ पे देखने लग जाता है तो उसको एक बॉक्स मिलता है, उसके अंदर आईफोन के काफ़ी पैकेट मिलते हैं। तो ये खुश हो जाता है बहुत ज़्यादा और उसको लेके एक सुनसान जगह पे चला जाता है। वहाँ पे जाके इसको ओपन करता है और वहाँ पे जाने के बाद इसके साथ जो होता है वो देख के आप चौंक जाएंगे। ठीक है, उससे पहले अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप आईफोन से ज़्यादा माँ से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो ये वहाँ पे जाके आईफोन के टूटे हुए फ़ोन मिलते हैं उसको।